भाई आज सुबह सूचना मिली कि जयप्रकाश नगर गली नंबर 3 में एक डॉगी की आंख पर किसी ने बहुत बुरी तरीके से मारा, जिसको लेकर मेरे साथी हिमांशु जी, सुशील जी और मैं एसपीजी हॉस्पिटल आए ताकि इसका इलाज अच्छे से हो सके। मेरा सभी लोगों से आग्रह है कि कृपया डॉगीज़ को ना मारें। हमारे हिमांशु भाई, सुशील भाई जो कि पशु प्रेमी हैं, इसको देखकर मेरे साथ आए। मैं इनका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। जय श्री राम।